दोस्तों ये है पहाड़ों का नज़ारा। हमारे साथ दीपू भाई और ये है पहाड़ों का नज़ारा। ऐसा पहाड़ी है, बोला पहाड़ी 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 आनंद है। ठीक है, ये देखिए आप नीचे हमारा हेलीकॉप्टर लाइव चल रहा हो दोस्तों। ये सारे बच्चे हेलीकॉप्टर में छत पर, ये हेलीकॉप्टर ये आप देख सकते हैं कितना छत में बैठे हम। कैसा लग रहा है हेलीकॉप्टर में बैठे? हेलीकॉप्टर है दोस्तों, सीधे आसमान की सवारी। हम आसमान में, और कम से कम हमारे से बीच नीचे खाई 2000 फीट नीचे खाई है, हम आनंद लेते हुए। ये रहे हमारे दीपांशु टमटा जी। और तो दोस्तों आप देख रहे हैं पहाड़ों का नज़ारा। बारिश बंद कर रहे हैं। हाँ कोई चला, ये रहे हमारे दीपांशु जी। और साथियों नमस्कार।
कश्मीर में चल रहे होंगे हम, हैं? बहुत सारी बढ़िया ये तांडा हो गया सिलवाड़ा गाँव है वैज्ञानिक नाम भी याद है, भी याद है।